tell us something about your outfit. I think आज का आउटफिट चूज करने का जो मोटिव था वो यही था कि फेस्टिविटीज आर ऑन और यू नो एवरीवन इज ड्रेसिंग इन इंडियन सो आई जस्ट थॉट लेट मी जस्ट वेयर अ नाइस सिल्क साड़ी सो दैट्स इट और कोई मोटिव नहीं था आई जस्ट वांटेड टू ड्रेस इंडियन एंड लुक प्रिटी टेल अस समथिंग अबाउट अबाउट द अवार्ड नाइट वेल यू नो मुझे ऐसा लगता है कि एज एन एक्टर इट इज़ वेरी वेरी रिवॉर्डिंग when you get to perform different roles and it is even more rewarding jab aapko theater play karne ko milta hai which is the origin very origin of acting to mujhe shadyantra play karne ka mauka mila I got to play Natasha in shadyantra which was produced by Zee theater and I loved every bit of it I loved to perform I got to work with some incredible actors the director the cast and crew I had a fabulous experience and then winning an award for my performance I think that's the icing on the cake मैं बिग बॉस तो फॉलो करती हूँ बिल्कुल लेकिन उसके साथ साथ आप सबको ये भी पता है कि मैं उस पर टिप्पणी नहीं करती हूँ मुझे जो कन्वे करना था ना वो मैंने बहुत ही क्लियरली कन्वे किया है और मुझे लगता है कि वो बहुत ही अच्छे से कन्वे हुआ और आई थिंक जो मैं करना चाहती थी वो हो गया दैट्स ऑल एंड आई वांट टू थैंक एकता यस वी लव यू ईके रिसेंटली व्हाट Oh yes. That's something which is like another feather in, I think first in the director's cap, and then all of us we've really really worked hard for it, and then आपको एक one fine day आपको एक mail आता है कि आपकी जो script है वो acquire Oscar library में acquire वो लोग acquire करना चाहते हैं तो और मुझे पता चला है कि बहुत ही कम ऐसी फिल्में हैं जिनकी script acquire की गई है by the Oscar library सो मैं क्या कहूँ आप बताइए आई थिंक आई एम ब्लेस्ड एंड अ हार्ड वर्क पेड ऑफ एंड इट्स स्टिल अ लॉन्ग जर्नी लॉन्ग वे टू गो बट शुरुआत अच्छी हुई है नहीं देर इज समथिंग आई एम गोइंग टू स्टार्ट शूटिंग फॉर तो दैट इज गोइंग टू हैपन सून थैंक यू कितने विजुअल तुमने मुझे पहली बार साड़ी में देखा है थैंक यू सॉरी भाग रही हूँ क्योंकि फिल्म सिटी में अभी तक शूट चालू है और मैं नहीं चाहती कि यूनिट वेट करे तो लाइटिंग हो रही है उतनी देर में भाग के आई हूँ अक्रम मुझे बाइक पे लेके आया है सुबह 7 बजे से शूट कर रही हूँ होपफुली जल्दी पैकअप करके घर जाऊँ थैंक यू सो मच फॉर दिस एंड थैंक यू ऑल ऑफ यू इतना सारा प्यार आप लोग मुझे देते हैं थैंक यू Hello. I'm personally
What are my expectations? We are celebrating talent. We are celebrating great stories. I'm here for that. Yes, and also OTD is also expecting. There are so many people over. Yeah, there's going to be a lot of talent here tonight, and yes. I'm very excited to meet everybody and share the same space with everyone under one roof. I'm very excited. OTD, great performance by you. Tell us something about it. I'm here for Kafas, and it was very well received by the viewers, and I'm very happy that we are getting an award for that. And what would you like to say about Kala Pani? Kala Pani has been trending, and I'm so happy to be a part of that show. And I'm more happy about the fact that everybody has been talking about it. Yes. Internationally and in India, it's a great feeling. Yes. Tell us something more about the script. Why you selected this script? Why not? It's a different show. It's one of its kind, and it's first of its kind in India. You know, we all need to see Indian stories like these. So I'm very happy that people are loving it and looking forward to season 2. Yes, yes, it was trending globally number 10. Yeah, so I'm very happy about that. There's a series which I'm shooting currently called Paan Parda Zarda in Bhopal. So I'm traveling tomorrow. I just came here tonight. Thank you so much. Thank you. Thank you. Sir, yahan pe visuals karte hain sir. इंडस्ट्रीज के मिला है. थैंक यू सो मच. विनम्र हूँ, हम्बल हूँ. एयरपोर्ट जाना है फ्लाइट लेने के लिए, तो जल्दी में भी हूँ. क्या कुछ कहना चाहोगे अवार्ड के बारे में, नेशनल अवार्ड एंड इस अवार्ड के बारे में? अगर अवार्ड जितना मिले अच्छा ही लगता है, बस और कुछ नहीं कहना चाहूँगा. धन्यवाद दर्शकों का. थैंक यू ऑडियंस. डायरेक्टर तो यही हूँ. माय गॉड टू का इधर आइए. यही है अमित जी. इधर आइए तो भाई. एक्टर वो माई गॉड टू के डायरेक्टर हैं. एक्टर के साथ फायदा ये होता है कि वो दिख जाता है, लोग दिखते कम है, इसलिए मेरे साथ ही थे पीछे, तो मैंने बुला लिया. सर सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, आपको बधाई देना चाहूँगा. वो माई गॉड टू भी एक ऐसे विषय पे मूवी आई जो लोग चाहते थे, बट किसी ने इस तरह की मूवी नहीं बनाई, और सर के किरदार ने तो काफ़ी कमाल कर दिया. अक्षय सर के किरदार ने जो क्लाइमेक्स था बहुत अच्छा था. सर क्या कुछ कहना चाहोगे लोग? नहीं, पहले तो धन्यवाद, हम दोनों की तरफ से धन्यवाद. थैंक यू. जैसे कि हमेशा कहते हैं ये डेमोक्रेटिक फिल्म हो गई है, मतलब इसको जनता ने सुपरहिट बनाया है, तो धन्यवाद सिर्फ जनता का ही, क्योंकि जिसने सर आँखों पर बिठाया फिल्म को. और आशा करता हूँ कि ये जिम्मेदारी कंधे पे आई है, तो फिर इसके बाद जो काम हो वो और जिम्मेदारी के साथ हो. हाँ, ट्रिकी सब्जेक्ट था, लेकिन विद द ग्रेस ऑफ गॉड एंड वॉट एवर द इंटेंट वॉज, वो पेड हो गया, मतलब वो काम आ गया. थैंक यू. अभी सवाल छोड़ दो. मिर्ज़ापुर Amazon Prime पर Amazon वीडियो बताएगा. अहमद भाई बोलो एक बार, बोल के वाइट चलो. It was excellent. I happened to be in the company of legends, literally stalwarts. Mahesh ji was there, Vishal was there, Karthik was there, who was the producer of Thali. Karan himself was moderating it. Sonal ji was there. So we had an incredible panel discussion about the streaming platforms and streaming overall and how it is impacting storytelling right now. And the various mediums, how they are overlapping with each other, are they contributing, are they not contributing to each other. So a very interesting discussion. I'm sure you we'll all get some insight looking at. I know I will, for sure. And being a producer, being an actor, being so many things, how do you see the different kinds of platforms?
which is doing so well. Tell us something. How do you see the OTT platform? The OTT platform, yeah, it's a big boon, and I think at this point of time, it's contributing a lot to overall evolution, not just in storytelling, but also employment for actors, technicians, everyone alike. Jitne zyada platforms honge, jitne zyada medium honge kaam karne ke, utna acha hai. And I think ek bahut achhi marriage, ek synergy ab banti chali ja rahi hai television aur OTT ke beech mein, jo aane wale samay mein I think it will give both the mediums a solid growth. December will be a great year, a great month for you. Sure. Because jab se pictures aayi hai, logo keh rahe hain kya hai us kirdaar ke bare mein. कैरेडी के बारे में इट्स शेपिंग अप, इट्स अ पैशन प्रोजेक्ट फॉर अस, सो इट्स शेपिंग अप वेरी वेरी ब्यूटिफुली एंड नॉट इन दिसंबर बट मे बी मिड नेक्स्ट ईयर मैं आप लोगों के सामने वर्क करूँगा. इन दिसंबर आई थिंक वी विल पुट एन अनाउंसमेंट टीजर आउट विच शुड गिव यू अ सेंस ऑफ व्हाट द फिल्म इज गोइंग टू लुक लाइक. थैंक यू वेरी मच. यस. What do I want to say on them? All three of them are from Udariya. Literally, you know, Sargun has literally, you know, seen them and got them to the show. So we feel very personal about the three of them. And our best wishes ki apna naam roshan kare, apne mata pita ka naam roshan kare, teeno bas. That's it. डिस्कशन है और पिछले साल भी मैं आई थी तो मुझे ऐसा लगता है कि जब आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करनी है जो आप जी रहे हो, मेरे को OTT प्लेटफॉर्म के राइज और एक्टिंग और इन सब चीज़ों के बारे में बात करने के लिए बुलाया है, तो मुझे लगता है कि प्रिपरेशन तो क्या ही, तैयार होकर आई हूँ बस. बट आई हैड अ डिस्कशन विद द मॉडरेटर एंड आई एम वेरी एक्साइटेड. बात करनी है, नई नए थाट्स, यू नो, नई चीज़ें सीखी हैं पिछले एक साल में. एंड आई रिमेंबर कमिंग योर लास्ट ईयर ऑल्सो एंड हैविंग अ ग्रेट टाइम. तो इस बार मैं अवार्ड फंक्शन के लिए भी रुक रही हूँ तो उसके लिए भी मुझे बड़ी एक्साइटमेंट है. सो या इतना गहरा सवाल आपने मुझसे पूछ लिया है. देर वॉज अ टाइम वन एंड यूज टू नॉट, मैं सोचती थी कि मैं नहीं देखूँगी यार, पता नहीं मैंने क्या किया है, फिर मैं उसको क्रिटिसाइज़ करूँगी और फिर अच्छा फील नहीं करूँगी. यही कारण है कि मैं सेट पे भी अपने टेक्स नहीं देखती, कि अगर मैंने वो देख लिया तो मैं उसके हिसाब से एक्टिंग करने लगूँगी. बट एज यू मच्योर एज एन आर्टिस्ट यू रियलाइज़ कि यार मतलब ये तो लेना है ना, अपने काम का फल भी तो देखना है. सो देन अब मैं देखती हूँ ऑडियंस की तरह से अपना काम, कोशिश करती हूँ कि ऐसा काम करूँ जो देख के मुझे खुशी हो, जो एज एन ऑडियंस मुझे लगे कि यार ये मुझे भी देखना है, ये सिर्फ मैं अपने काम की वजह से नहीं देख रही हूँ. सो अब ये एक छोटा सा मिनी गोल हो गया मेरी लाइफ में. अपकमिंग इफ आई टॉक अबाउट दे विल सू मी बट आई विल गिव यू अ लिटिल बिट ऑफ हिंट. देयर इज अ शो दैट्स कमिंग आउट प्रॉबेबली दिस ईयर. हो सकता है कि मैं थोड़ी सी इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ कि अभी अनाउंस नहीं हुआ है, बट दिस शो इज़ गोइंग टू बी ऑन अ बिग OTT प्लेटफॉर्म एंड इट्स वेरी वेरी वेल मेड. इट्स वन ऑफ दोज शोज जिसके बारे में बड़ी मैं इमोशनल हूँ और बहुत प्राउड भी हूँ कि हमने क्या बनाया है. सो विल कम आउट सून. What do I, sorry? प्यार झप्पियाँ यार, अगर सबको एक झप्पी दे सकती तो बहुत अच्छा होता पर्सनली, बट वो तो हो नहीं सकता, बट इसलिए वर्चुअल झप्पीज टू ऑल माई फैंस. थैंक यू फॉर ऑल द लव. राइट. हाँ
जो लोगों को काफी पसंद है, आप अगर बताना चाहेंगे about the two and to be very honest, we miss you in that. Oh, sweet. How sweet. How do you see? ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं तो मैंने फिल्म देखने का चांस नहीं मिला मुझे ओ माय गॉड टू, क्योंकि लाइफ में ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें मेरे खुद की चल रही थी तो थिएटर जाने का वक्त नहीं मिला. बट फ्रॉम व्हाट आई एम हियरिंग इट्स अबाउट सेक्स एजुकेशन आई थिंक इन यंग वुमेन, जितना मुझे इन्फॉर्मेशन है दोस्तों से. आई थिंक बहुत अच्छी बात है इस तरह की फिल्म में इतने बड़े स्केल पर इतनी इंपॉर्टेंट बात की जा रही है जो बहुत ही हश हश टोन्स में की जाती थी. आज भी मेरे घर में ये टॉपिक टैबू है, तो अगर मेरे पेरेंट्स को शायद मैं ये फिल्म दिखा दूँ या और यंग पेरेंट्स को ये फिल्म दिखा दूँ और यंग बच्चों को ये फिल्म दिखा दूँ जो 15-16 साल की उम्र में इन सब चीज़ों से डील कर रहे हैं खुद ही और कन्फ्यूज हैं अकेले हैं, तो आर्ट क्या है? आर्ट इज़ टू सॉर्ट ऑफ फीड योर सोल एंड हेल्प यू आउट, एंड एक सोसाइटी का मिरर भी है आर्ट. तो अगर इस तरह की फिल्म इतने बड़े स्केल पे किसी की हेल्प कर जा रही है किसी को इस तरह की अवेयरनेस लाने में, तो आई थिंक इट्स ग्रेट. थैंक यू. I'll watch it. I'll watch it for sure. Yeah, I'll watch it. Thank you. Thank you. Bye bye. Yes, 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 and I think I'm doing a panel with Siddhant, so it's going to be fun to have a chat with him. How do you prepare yourself for any panel discussion? I think, sorry, look center rakho, okay. I think it depends. Like, aaj meri fireside chat is basically talking about my journey, my life. You know, like an alternate route to stardom is what they're calling it. Khud ko bolne mein ajeeb lagta hai. But yeah, it's gonna be a fun chat. Dekhte hain actually how it goes. Maine kuch zyada prepare kiya nahi hai. Bas let's see. It's gonna be a fun chat. Tell us something about your social media is also doing well. OTT platform also. Would you like to say something about your journey in a short? I think aajkal there's no fixed demarcation ki ya to aap sirf OTT kar rahe ho ya aap sirf film kar rahe ho ya aap sirf ad kar rahe ho ya sirf YouTube content kar rahe ho. I think wo boundaries have merged now. So it's very important to have a nice social media community jahan community build karte ho aur wo community grows across all platforms. तो या तो आपके OTT shows हो गए, OTT releases हो गए, आपका खुद का content हो गया. I think those lines are blurring now, so it's a very nice fun space to be in. Thank you. लगा. इनफैक्ट अभी एट मामी ओनली देयर वाज दिस वन गर्ल, वो इतना
मतलब शी वॉज सो ओवरवेल्म एंड शी वॉज वैसे नर्वस एंड यू नो शी वॉज टेलिंग मी कि मुझे बहुत टाइम के बाद कोई अच्छा शो लगा है विच इज़ टेलिंग माई स्टोरी एंड द रिलेशनशिप विद द मदर विद बुआ बुआ का कैरेक्टर तो हिट हो गया है यू नो सो हाँ आई थिंक ये छोटी छोटी चीज़ें लोगों को बहुत पसंद आई आई थिंक वो एक तो शुरू से हम दोनों हम जानते नहीं थे एक दूसरे को पहले से बट जैसे ही हम लोग मिले रीडिंग के टाइम तो वी इमीडिएटली हिट इट ऑफ आई थिंक वो भी शायद इस वजह से कि वो भी दिल्ली का है मैं भी दिल्ली से हूँ और कहानी भी दिल्ली में सेट है तो इनवेरिएबली हम लोग कुछ ना कुछ दिल्ली की बातें शुरू हो जाती थी दिल्ली के खाने की बात शुरू हो जाती थी इवन सेट पे आई थिंक कुछ आप वर्ल्ड पॉलिटिक्स भी डिस्कस कर लो लेकिन अल्टीमेटली छोले कुलचे पे आके ही बात खत्म होती थी सो हाँ आई थिंक वी जस्ट बॉन्डेड ऑन दिल्ली आई थिंक आई डोंट नो डोंट आस्क मी अभी मुझे कुछ नहीं पता ऑनेस्टली नहीं पता है ना फोर मोर शॉट्स का पता है ना ट्रिपलिंग का नहीं नथिंग इज डन अभी ना ट्रिपलिंग का ना फोर मोर शॉट्स का ना हाफ लव हाफ एरेज का नेक्स्ट सीजन बट सबके आ रहे हैं ये मैं बता सकती हूँ So this is from Ad Gully and they've nominated so I'm really really thankful and I'm really happy to the jury I'm really really thankful to the jury and yeah it's a really special moment because as the audience loved Tiku so much so just knowing that and getting an award for Tiku is really really nice yeah yes that was as I say always, I'm always going to be thankful to Kangana ma'am for selecting me for this role. Although being it so challenging, as I've always, we've always talked about this before also, that she was going to do this role herself but then she gave it to me. So a big move like that really, you have to have a lot of trust in that person and she had that trust in me. So I'm really thankful for that and Nawaz sir, congratulations to him also, he's doing so great and he's an amazing actor. So there are few projects that are lined up, I'm shooting for one already, so going back and forth for that, but most probably this year you'll get something. No, I'm not really, those both are movies, the ones that I'm doing. Thank you. I call this year my audition year. I've done all kinds of roles. Har type ka kaam kiya hai is saal. Aur bahut maza aaya sare projects karke. It started with pictures, Lakkad Bagga, Asur, Badtameez Dil, I mean Mumbai Diaries, Asur and Jawan. So it's been a good year. A dream for any actor I would say. So yeah, I'm happy. Tell us something about it. I love everything. I'm an actor. I love being on set. So everything I do is my favorite. Every day of work is my favorite day. So. And how was your experience sharing a screen with Deepika ma'am and Shahrukh? It was fantastic. I think they're very, very sweet, very humble. That's both of them. Very humble, very down to earth. I mean, so I hope all superstars are like that. Is what I can say. Yes. And how long you have to wait for Shahrukh? गौरव इज़ हियर आप लोग मिले गौरव से गौरव द राइटर प्रोड्यूसर क्रिएटर जो जो लिखते हैं असुर वो यहाँ है अगर आप मिलेंगे हैज़ ही कम ही इज़ कमिंग या सो ही इज़ द बेस्ट वन टू एक्चुअली आंसर दैट फॉर यू
अगर मुझे मिलेंगे तो मैं डेफिनेटली पूछ के आपको बताऊंगी। इनफैक्ट योर बेस्ट फ्रेंड अंकिता मैम इज इन बिग बॉस। शी इज नॉट माय बेस्ट फ्रेंड, शी इज नॉट माय फ्रेंड। आई नो हर सोशली एज वी ऑल डू। एंड व्हाट वाज योर क्वेश्चन? Actually, I haven't, but I do want to, I would just say that I wish her the best because, you know, I, as a woman, to another woman, I hope she does well. You're leaving, yeah. I just want to wish her all the best and I hope she wins because, you know, somewhere she's part of the same years of work जो मैंने किया है, तो मुझे ऐसे लगता है कि आई होप शी डज वेल एंड आई होप यू नो जो हमारे कोलीग्स हैं, कंटेम्प्रेरीज हैं, आई होप वेर एवर वट एवर दे ऑल डू वेल। सो आई विश ऑल द बेस्ट। सी एवरीथिंग दैट केम अप, मैंने उसके बारे में पहले कुछ बात नहीं की थी, तो अभी भी जो आएगा मैं उसके बारे में अभी बात नहीं करूँगी। आई होप सो टू। अगेन और उसी के लिए अवार्ड भी मिल रहे हैं, सो आई एम रियली हैप्पी एंड आई होप कि लोगों को ऐसे ही हमारा शो आगे भी पसंद आता है। नॉट रियली, नॉट गेटिंग द चांस, तो एपिसोड्स नहीं देखे, लिटिल बिट ऑफ ग्लिम्पसेस हियर ऑन देयर सोशल मीडिया, थैंक्स टू सोशल मीडिया दिस डेज यू कैन स्टिल कैच अप, बहुत बहुत मामूली सा देखा है। आई एम शूटिंग फॉर समथिंग वेरी वेरी एक्साइटिंग, सो होपफुली वेरी सून यू विल कम टू। How are you? Very, very good. Very good. Hi, guys. First and foremost, at Delhi Ka ScreenX Awards, I am honored to be here. Thank you for inviting me to the entire panel, on the panel, and to the entire team of ScreenX. बस एक्साइटमेंट है यार दोस्त, हम जिस बारे में बात करने वाले हैं एंड द टॉपिक्स आर इंटरेस्टिंग, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू द चैट। कुछ नहीं, बस हम बात कर रहे हैं अबाउट द वर्ल्ड ऑफ OTT कि आज के टाइम का कंटेंट किस तरीके से लोगों को क्या पसंद आ रहा है क्या नहीं, हमारा क्या पर्सपेक्टिव है, हमारे काम का एक्सपीरियंस कैसा है, वो सारी बातें होंगी, तो वो तो आप पैनल में देख ही लेंगे। सो दैट्स हाउ इट्स गोइंग टू बी। हाय दोस्त जी, जी यार, आई फील इट्स अ ब्लेसिंग फॉर एन एक्टर, मेरे लिए तो बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कार्टल जैसा शो, और आई फील किसी भी एक्टर के लिए ना वो ऐसी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जस्ट ग्रैब ऑन टू इट एंड मेक द मोस्ट ऑफ इट, और मैंने पूरी कोशिश वही की है, और आई थिंक ना सिर्फ कार्टल हो, आई थिंक कोई भी काम हो उसी तरीके से अप्रोच करना चाहिए कि दिस ये आखिरी दिन है आपका, जस्ट गो ऑन टू द स्टेज और गो इन फ्रंट ऑफ द कैमरा, ऐसा है कि मतलब इसके बाद कल कोई
दूसरा दिन बचेगा नहीं. जस्ट जस्ट ग्रैब ऑन टू द अपॉर्चुनिटी लाइक इट्स योर लास्ट एंड गिव योर बेस्ट दैट यू हैव. यार दे लुक वेल टुगेदर ऑब्वियसली. मैंने शो देखा नहीं है ऑनेस्टली क्योंकि मैं ज़्यादा फॉलो नहीं करता. तो आई होप दे आर डूइंग गुड एंड आई होप दे आर परफॉर्मिंग वेल बिकॉज अंकिता को बड़ा शौक था वो शो का, उसको हमेशा से पसंद था. तो नाउ दैट शी इज इन द शो आई होप दैट शी इज डूइंग गुड. थैंक यू गाइज. थैंक यू. हाँ जी जी. मैं आई एम रियली एक्साइटेड. और हमारे जैसे एक्टर्स के लिए जो मतलब मैं तो बॉलीवुड में पहले शुरू में छोटे छोटे रोल्स किए हैं, फिर इंस्टाग्राम पे एक्टिंग की, फुल फ्लेज एक्टिंग, एवरी डे एक्टिंग. तो हम जैसे एक्टर्स को जो इंस्टाग्राम पे क्रिएटर है उनको भी OTT स्पेस में मौका मिल रहा है और अलग अलग कैरेक्टर्स करने का मौका मिल रहा है. तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ अभी इस वक्त. हाँ, मैं वैसे तो मैं खुद एक्साइटेड हूँ अंदर सुनने के लिए क्योंकि क्या पता क्या सीखने को मिल जाए. और अभी तो मैं बहुत एक न्यू भी हूँ इस वक्त क्योंकि मेरा अभी जस्ट एक ही अभी शो हुआ है बस. तो अभी वही है कि क्या सीखने मिलेगा और अभी तो यही बोल सकता हूँ. कॉफ़ी हाँ, मेरा शो जो है कांस्टेबल गिर पड़े उसको बहुत प्यारा रिस्पांस है. अभी मैं इनफैक्ट गाड़ी में एक मैसेज पढ़ रहा था, इतना प्यारा मैसेज था वो अबाउट एन एपिसोड के. आपने हर एपिसोड में एक हार्ट लेकिन लाइट सा मूवमेंट दिया हुआ है और सिर्फ आउटरनेट लाइक बिना सर पैर की कॉमेडी नहीं है. तो वो बहुत अच्छा लगा सुन के और हमारी सारी टीम बहुत एक्साइटेड है और वी आर जस्ट रिसीविंग अ लॉट ऑफ लव. एंड हमें नहीं पता था कि बच्चों को भी इतना पसंद आएगा. किड्स आर ऑल्सो लविंग इट. सो मज़ा आ रहा है बस. थैंक यू. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. थैंक यू गाइस. अर्ज किया है क्या? हम बोलो. हाँ यार, बहुत अच्छा शाम है, बहुत मज़ा आ रहा है, लोगों से मिल रहे हैं, कुछ अपने हैं उन लोगों से मुलाकात हुई है. अवार्ड्स बेसिकली मेरे लिए, हमें अवार्ड मिलता है तो अच्छा लगता ही है, इट्स अ वेरी गुड फीलिंग. बट मेरे लिए वो जिनसे मैं वैसे मुलाकात नहीं कर पाता क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा पब्लिक में, मतलब मैं पार्टियाँ नहीं करता, बहुत ज़्यादा मैं कहीं बाहर नहीं मिल पाता, तो यही मौके होते हैं जहाँ पर मिल पाएँ. तो अपनों से मुलाकात हो रही है, बहुत मज़ा आ रहा है और अवार्ड अपने आप में अच्छा लगता है यार, एक वैलिडेशन मिलता है. इंस्पेक्टर अविनाश के लिए मुझे मिला है और एंड आई थिंक दिस इज़ द फर्स्ट अवार्ड दैट आई हैव गॉट फॉर इंस्पेक्टर अविनाश. तो OTT में मेरा पहला अवार्ड है तो आई एम रियली हैप्पी, आई एम रियली एक्साइटेड अबाउट इट. थैंक यू सो मच. हाँ
यार एक तो तुम बहुत अच्छा बात करने लग गए यार, मैंने देखो देखा है देयर ग्रोथ वेरी नाइस, मैं तो हटा देना, वेरी गुड, यू डूइंग वेरी वेल सीरियसली। हाँ तो अच्छा क्या सवाल, हाँ समझ में आ गया, तो यार इट्स वेरी नाइस, क्या था सवाल? मैं इसमें मैं उसके ऑ में था कि कितना अच्छा बोल रहे हैं। हाँ जी हाँ जी, यार बहुत अच्छा लगता है जब काम करने का मौका मिलता है, जब आपको अच्छे काम मिल रहा होता है, आप बैक टू बैक काम कर रहे होते हो, तो इट इज़ अ वेरी सैटिस्फाइंग फीलिंग, बहुत सैटिस्फैक्शन मिलता है, एक ग्रैटिट्यूड वाली फीलिंग मिलती है, क्योंकि हम काम तो कर ही रहे होते हैं लेकिन इतना एप्रिसिएशन, इतना प्यार, इतनी मोहब्बत बहुत बहुत नसीब से मिलता है। सब काम करते हैं, सब बहुत मेहनत करते हैं और शिद्दत से सब लोग मेहनत करते हैं। मैंने बहुत सारे एक्टर्स देखे हैं जो बहुत सालों से इंडस्ट्री में बहुत बखूबियत से काम करते हैं और बहुत ही शिद्दत से अपनी क्राफ्ट को वो अपने क्राफ्ट को पुट अप करते हैं हर बार, लेकिन वो अप्रिसिएशन शायद उतना कहीं मिलता नहीं है। सो जब आज मुझे मिल रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, जब आज सब लोग ट्रस्ट कर रहे हैं या काउंट कर रहे हैं मेरे ऊपर, तो वो मुझे एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लगती है कि अब मुझे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल लगता है। तो आज मैं बहुत ऐसा सुनता हूँ और ज़्यादा नोटिस कर रहा होता हूँ कि यार अच्छा क्या है इसमें, क्या है कॉन्टेंट, अच्छा कैसा होगा क्या होगा, क्योंकि अब रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा लगती है, क्योंकि इतना प्यार आप लोगों के थ्रू सबके सब इतना प्यार देते हैं, सो इट फील्स आई फील रिस्पॉन्सिबल टू बी लॉट मोर मैच्योर्ड। मुझे अभी 3 दिन पहले पता चला कोई और ही, मैं बता रहा हूँ कौन किसको डेट कर रहा हूँ मैं, मैं नाम भूल रहा हूँ, मेरे को 2 दिन पहले पता चला, मैं उनको जानता भी नहीं हूँ, मैं उनसे मिला भी नहीं हूँ कभी, मैं अभी किसी पार्टी में था, मुझे पता चला मैं उनको डेट कर रहा हूँ, मैं उनको जानता भी नहीं हूँ। तो ये जो डेटिंग है ना, ये बड़ा कमाल है यार, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, मैं सबको डेट कर रहा हूँ, मैं वो क्या लोग नॉट एट ऑल लॉयल, क्या वन वुमेन मैन, आई हैव 3.1 मिलियन जो मेरे इंस्टाग्राम पे हैं, एंड आई लव ऑल देम, मैं ऑल ऑफ देम, और मेरा सबके साथ में अफेयर है और मैं सबके साथ में बहुत सीरियस अफेयर में हूँ, मतलब काय का लॉयल, सॉरी। हाँ तुम लोग देख रहे हो? हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, पर बहुत अच्छा है यार, इस बार का भी बिग बॉस बहुत अच्छा है, डिफरेंट है लोग, हमारे टाइम पे डिफरेंट थे, अभी डिफरेंट है, और शो बड़ा मज़ेदार है, तो शो शेप लेगा मुझे लगता है, अपने आप एक शेप लेगा, थोड़ा टाइम और बीतेगा तो। हाँ अभी तक मुझे किसी के पास से पैसे नहीं आए, जिसके पास से पैसे आएंगे मैं उनको सपोर्ट करूँगा। हाँ हाँ नहीं, ये सभी लोग हैं, अभिषेक भी मेरा कोस्टार रहा है और वो बहुत अच्छा बच्चा है, बहुत अच्छा लड़का है, अंकिता भी दोस्त है, अंकिता के हस्बैंड जो हैं वो भी बड़े अच्छे हैं मेरे मित्र, विक्की, और सब लोग बड़े प्यारे हैं। हैविंग सेड दैट, मुझे अब गेम में क्या चीज़ किसके साथ में क्या फेवर कर रही है नहीं कर रही है वो मुझे बोलना थोड़ा सा भी मुश्किल होगा, क्योंकि मैं उतना ज़्यादा फॉलो नहीं कर पा रहा हूँ। अभिषेक बहुत प्यारा लड़का है मैं ये बोलूँगा, तो मैं चाहूँगा कि आगे तक जाए, है ना, वो बहुत, जो लोग अभी पहुँचे नहीं होते ना, तो मुझे हमेशा दिल ऐसा लगता है कि यार हाँ यार ये थोड़ा सा और आगे पहुँचे, जीवन में भी आगे पहुँचे, तो उस लिहाज से मुझे ऐसा लगता है कि अगर अभिषेक और आगे जाएगा और आगे तक पहुँचे, फिनाले तक जाएगा, तो मुझे खुशी होगी। बाकी इसके बाद में जो भी मुझे पैसे देंगे, हाँ विजुअल तो आप लोगों को एक और खबर दे दूं, इंस्पेक्टर अविनाश का सीजन 2 आएगा, आ रहा है, हाँ तो वेट करें, वो एडिटिंग वेडिटिंग हो रहा है, वो भी बहुत बहुत धमाल है, कल परसों आ जाएगा, आ रहा है।
कल परसों आ रहा है? कौन कौन था? बाकी सब हो गए कौन कौन बोलते हैं? बस अरे बाकी सबसे पहले शुरुआत हड्डी से करके हड्डी का किरदार इन हम जब सारा भाई वैसे सारा भाई का किरदार हड्डी का किरदार मेरी फैमिली का किरदार यू हैव एक्सप्लोर सो मेनी थिंग्स इन योर लाइफ टेल अस समथिंग अबाउट हड्डी हाउ स्पेशल दैट कैरेक्टर इज फॉर यू हड्डी इज स्पेशल बिकॉज हड्डी के लिए बहुत मेहनत की थी हड्डी के लिए मांस ज़्यादा चढ़ाया हड्डी के लिए पूरा लुक चेंज किया हड्डी के लिए जो रोसेश की छवि थी उसको तोड़ने के लिए बहुत मेहनत लगी सो समवेयर और रही बात उस तरह के कभी कैरेक्टर किया नहीं था सो उस जॉनर को एक्सप्लोर करने में बड़ा मज़ा आया सो आई होप कि एंड स्पेशली ये मेरी फैमिली इज़ वेरी डिफरेंट फ्रॉम हड्डी कपल ऑफ अदर वेब सीरीज़ जो आ रहे हैं जैसे राणा नायडू था या कोटा फैक्ट्री था तो सब में किरदार अलग अलग करने का मौका मिल रहा है तो आई थिंक कि टेलीविज़न में शायद बहुत कम ही टेलीविज़न या वेब में ऐसे एक्टर्स होंगे जो मतलब 22 से 24 अलग किरदार निभा चुके हैं हड्डी की मैं बात करूं हाउ डिफिकल्ट एज एज एन एक्टर इट इज टू गेन सो मच वेट या टू कम बैक या जो जर्नी रहती है एज वी हैव सीन दंगल राइट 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 तो जर्नी रहती है काफी इंपॉर्टेंट होती है मैं बड़ा विडंबना वाली बात बताऊं कि जब तक रोसेश लुक अलाइक था ना मैं वजन कम था तो लॉट ऑफ वर्क डिड नॉट हैपन बिकॉज पीपल थॉट दैट आई कैन नॉट ब्रेक द इमेज एंड द डे आई थॉट दैट आई विल गेन वेट एंड आई विल ब्रिंग दैट मैच्योरिटी और चेंज ओवर माई फेस और पर्सनैलिटी यू वोंट बिलीव इट आई डिड 4 फिल्म एंड 5 वेब सीरीज विद दैट थिंग सो आई डोंट नॉट नो विच वन वर्क्स सो हड्डी पे वही एक चीज़ बड़ी अच्छी हुई मेरे साथ कि बिकॉज ऑफ हड्डी देन देर इज अनदर फिल्म सो देर आर 3 मोर रिलीजेज लाइंड अप राइट नाउ and all 4 different characters but with the same height weight baal jab mudwaye maine to logo ko baal mudwate hi ole padte hain mujhe film mein mili so somewhere I feel ki wo change chahiye tha logo ko and they accepted it and they gave me that chance Rana Naidu 2 is going to come जी. very soon yeah. abhi to script level pe hi hai so not too much I can talk about but ha definitely it's on the card so बाकी ये मेरी फैमिली भी है कोटा फैक्ट्री भी है सो गुड वर्क हड्डी तो फिल्म थी ना तो उसका सीज़न तो बनेगा ही नहीं नहीं आई डोंट थिंक हड्डी का कुछ है बट आई हैव डन अ फिल्म विद नवाज जी विच विल होपफुली विल सी द डे ऑफ आई मीन लाइट ऑफ डे एनी डे थैंक यू Excited to be here and we have amazing artists speaking here on the panel to discuss the future of OTT streaming how content is king these days and yeah I'm looking forward to having a great time with all the great artists around me well
Well, it's the best time for actors to be a part of the industry right now, I feel, because now more than ever, we say content is king. So as actors, you get the opportunity to kind of be a part of amazing stories and get great characters to play. Yes, there are a few that are upcoming for different platforms that I can't reveal a lot about right now. But the latest release has been a show called Kala, which is on Disney Plus Hotstar, in which I play a parallel lead with Avinash Tiwari. So that was quite interesting because I got to work with a director like Vijoy Nambiar. Anything to your fans? Well, I think they're up and coming right now. Along with me, their journey is also beginning. So let's see how it goes. Big Boss ko follow kar rahi hai, kisi se support kar rahi hai? Main Big Boss ko follow nahi kar rahi hu. Thank you. Thank you. जवान का रिंगटोन भी आ गया, मतलब वो माहौल बन गया. बट इट्स वन ऑफ घूमर मेरे लिए इट्स द मोस्ट स्पेशल फिल्म ऑफ माय लाइफ, क्योंकि क्रिकेट तो एक बात है, बट द माय कैरेक्टर द फिल्म मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल रही है. तो रिस्पांस फ्रॉम फैंस, रिस्पांस फ्रॉम द इंडस्ट्री बहुत पॉजिटिव रही है. सो आई एम जस्ट रियली हैप्पी दैट फाइनली लार्जर ऑडियंस तक पहुँचेंगी, क्योंकि इट वॉज सब कुछ ठीक था, सिर्फ रिलीज डेट ठीक नहीं थी. सो आई एम जस्ट हैप्पी दैट इट्स रीचिंग अ लार्जर ऑडियंस. I'm a righty in life, so I had to become a left-hander. It was extremely difficult because right hand se hum zindagi jeete, and then suddenly to become a left-hander and with someone like R. Balki, who's a thorough genius. चीट शॉट्स नहीं होते हैं या उनके साथ जो होता है वो इट्स ऑल रियल टाइम. सो प्रैक्टिस ऑब्वियसली बहुत सारी प्रैक्टिस की, बट क्रिकेट एक बात थी, इमोशनली फिल्म बहुत डिमांडिंग थी. सो फॉर मी दैट वाज मच टफर देन द फिजिकल पार्ट. बट इट्स आई हैव सेड दिस विद राकेश सर, आई हैव सेड दिस विद अनुराग कश्यप, नाउ आई एम सेइंग इट विद आर बालकी. आई जस्ट एम एक्सट्रीमली ब्लेस्ड दैट आई गेट टू वर्क विद मेकर्स लाइक देम. राइट नाउ एक्चुअली आई एम वेरी हैप्पी विद घूमर. आई डोंट थिंक आई वॉन्ट टू डू अ बायोपिक इन अ क्रिकेट वन राइट नाउ, क्योंकि अभी तो क्रिकेट फिल्म हुई है. सो मे बी नॉट अ क्रिकेटर्स बायोपिक, बट मे बी एन रनर, मे बी एन अदर स्पोर्ट्स. नॉट I think PV Sindhu, I think she's got quite a story. So if PV Sindhu does a film someday. Okay, apart from this, anything coming up? I'm working with Neeraj Pandey right now on Special Ops 2. Okay. So we are currently shooting for Special Ops 2, and I finished a film with XL and Rahul Dholakia sir. So that will release hopefully next year. And another film that starts in Jan. Thank you. Okay, ma'am. Okay, business.
Sami, bite. You did. You finished your bite. Okay. Yes. Hello, sir. Firstly, congratulations for Woman. It is doing really well, sir. What was there in your mind to work on this movie? Just wanted you guys to enjoy it, actually. It was not like... it's a film that just shows that nothing's impossible, fundamentally. And when you have a challenge is when you can kind of really do something new, invent something new. That is what the film is about. And now it is going to come on P5. Yeah, I'm so glad. A lot more people will see it. I just feel that when you have a platform like this for a film like this, especially in a cricket season, I think a lot more people are going to see it. And this is a film that you will enjoy with families, you will enjoy like a match. It's like a match you'll not see in the World Cup. You know, you will see straight cricket in the World Cup. You're going to see a very different kind of a game. And here, it's just not about the game. It's about life as a game. So that's where I think Z is a great platform to kind of do this because, I mean, who reaches so many people? So I think it's fabulous to kind of have so many people watch and really all kinds of people. And just not the elite, not the thing. It's yeah. People from all classes to kind of be on. And it's a film like that. I think it's an amazing work. I always love Balki sir's work and he's again nailed it. It's a story of a challenged person working against all odds and winning. So just loved it and I'm sure our audience will love it as well. And like Balki mentioned, people watch Z5 across every pin code in the country. So it will reach everyone and we'll be happy about it. I don't know the meaning of out of box cinema because that's my box, so I don't know what is out of the box. You just try and do interesting films. I would say quality cinema. Yeah, I hope everything is mainstream. I don't know what is mainstream again. You hope every film is mainstream. As many people watch it, it's always good. I don't know what's next. It just depends on a film that I really want to spend a year or two doing it. If an idea like that comes, I'll do it. Thank you. Thank you. Thank you, guys. So this is like great evening and I'm really excited for this event and dekhte hai aaj kaun kya jeete hai award and I'm really excited for this event. Are you expecting any awards? Abhi to main filhal kuch nahi bata sakti. Let's see. Anything coming up, any upcoming project? Yeah, there is one project is coming up for Amazon. So I cannot reveal the name right now, but I'll surely soon. Thank you so much. Thank you. ये जो किरदार था आपका ब्रदर का किरदार अलग लेवल का किरदार था. Tell us something about the character and how great response has been for you. Yaar alhamdulillah, response has been excellent.
बहुत लोगों को अच्छा लगा, बहुत लोगों ने मैसेज किया, हमारे फिल्म फ्रेटर्निटी से भी बहुत लोगों ने बोला कि लेंथ छोटा था बट इम्पैक्टफुल था, और मैं अपने आप को खुश नसीब ही समझता हूँ यार, टू बी अ पार्ट ऑफ हिस्ट्री. And if you want to pick something, any moment, the movie or anything, working with such a great actor, what is? Yeah, every moment that I spent on set, it was a dream come true. मैं यही कह रहा हूँ. और इतने बड़े स्केल पर फिल्म बनी थी, I was very overwhelmed. But all in all, it's just everyone's blessing. How was the first meet with Shah? शाहरुख सर को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, तो उन्हें थोड़ा रिमाइंड करना पड़ा मुझे कि उनके साथ मैं पहले डांस किया करता था. ही वॉज वेरी ग्रेशियस. और पहला हमने जो सीन शूट किया था वो फाइट सीक्वेंस शूट किया था, फाइट सीक्वेंस या जो सबसे पहले हमने शूट किया था वो फाइट सीक्वेंस था, तो उसके ऊपर कैरेक्टर डेवलप होता गया. तो बस मैं देखता ही रहा कि कितने कैमरा यूज़ कर रहे हैं, कैसी लाइटिंग. आई थिंक आई वॉज प्रिविलेज टू वर्क विद सम ऑफ द बेस्ट टेक्नीशियंस इन द इंडस्ट्री. गॉड ब्लेस हिम यार, आई जस्ट वांट हिम टू टेक केयर ऑफ हिज हेल्थ एंड कीप एंटरटेनिंग अस. यार नहीं कर रहा हूँ यार, इनफैक्ट एक नए वेब शो की प्रेपरेशन कर रहा हूँ मैं, तो दैट्स टेकिंग अप ऑल माय टाइम. नहीं नहीं, आई डोंट जस्ट वांट टू टेक अ नेम जस्ट फॉर द सेक ऑफ इट, आई रियली डोंट नो एनीथिंग. एनी सीजन 2 इज गोइंग टू कम इन योर प्लेस डे ऑफ सीजन 2 इंशाल्लाह. थैंक यू इंशाल्लाह आएगा. वी आर वर्किंग. एनी मोर लाइन अप राइट नाउ, वी आर वर्किंग फॉर समथिंग. एनी स्क्रिप्ट नरेशन हियर? There is a show with Sony Live, yeah, but they will announce it. Web show hai. Aur uske preparation hum kar rahe hain. Pre-production meet chal rahi hai uski. Costumes se sab kar rahe hain, but they'll announce it eventually. Thank you so much, sir. All the best. Thank you very much. Thank you. Humne ek saath film ki thi na. थैंकफुल टू स्क्रीन एक्सेस अवार्ड्स. मेरा सास बहु अचार प्राइवेट लिमिटेड ये जो सीरीज़ है उसके लिए मुझे यहाँ पे वो सम्मानित करने जा रहे हैं. सो आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट, क्योंकि कुछ किरदार आपसे बहुत नज़दीक होते हैं, दे आर वेरी नियर टू योर हार्ट, तब उनके लिए जब सम्मान मिलता है तो अच्छा लगता है. सो आई वुड लाइक टू थैंक TVF एंड Z5 ऑफ कोर्स, एंड थैंक यू स्क्रीन एक्सेस अवार्ड्स जूरी. हाँ यार, मतलब कभी एयरपोर्ट पे वगैरह जाती हो तो अचार बुलाते हैं तो अच्छा लगता है. मुझे एक बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट मिला उसके लिए. हाल ही में एक महाराष्ट्रियन हस्बैंड थे जिनकी वाइफ नॉर्थ इंडियन थी, जिन्होंने वाइफ से कहा, अरे ये तो महाराष्ट्रियन है ये एक्टर, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं ये तो ये दिल्ली 6 की है, वैसा उनका एक्सेंट देख लो, उनका बिल्कुल महाराष्ट्रियन नहीं लग रहा है. तो मैंने कहा चलो, जो यूपी के लोग हैं उनको लगा कि मैं मुझे आई एम प्राउड महाराष्ट्रियन, लेकिन वो एक्सेंट अलग था, वो किरदार अलग था, यूपी का मतलब दिल्ली 6 का था, वो उनको लग पाया तो मैं खुश हूँ उसकी वजह से. हाँ, मैं बहुत दिनों के बाद अब मराठी में काम कर रही हूँ, और साइकोलॉजिकल हॉरर थ्रिलर है कहानी, तो आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट दैट. आई एम शूटिंग फॉर द सेम, और थैंक यू फॉर द लव यू गेव मी फॉर लास्ट स्टोरीज 2. सेक्रेट गेम 3 आने वाली है,
ये तो अनुराग और विक्रमादित्य से पूछना पड़ेगा. थैंक यू सो मच. थैंक यू जी. थैंक यू सो मच. रिस्पॉन्स तो बहुत ही ख़तरनाक है और मतलब बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है हस्बे मामूल और हम बहुत खुश हैं कि एक और बार हम लोग आए हैं और एक बड़े प्लेटफॉर्म पे आए हैं अमेज़ॉन प्राइम पे आए हैं और इस बात की बहुत खुशी है हम दोनों को और बड़े लेवल पे ये चीज़ें पहुँच रही है लोगों तक. तो ये एक जीत है, उन लोगों की जीत है जो छोटे सपने देखते हैं और कहीं पहुंचने की मुकाम हासिल करना चाहते हैं और फिर वो YouTube से वो शो जनता जो है हमारी वही है असली असली हीरो हमारी. उन्होंने ही हमें YouTube से फिर Amazon Prime पे पहुंचे हैं और मुझे लग रहा है सबके दिलों में घर करते हुए जा रहे हैं तो उसी की मोहब्बत हमें मिल रही है और वही रिटर्न में हम ले रहे हैं और बहुत खुश हैं. इनसे भी तो पूछ लो. नहीं नहीं सेम विचार. Especially talking about your character, there are so many aspirants up to you as a person. How would you like to react on that? There's a lot of gratitude here. I'm just an actor. I mean, if they're going to come very close to me and know a little more of me, they'll be disappointed. I'm nothing like the guy I'm playing on camera. ऐसा नहीं. अच्छा मतलब अच्छा तो है ही. Disappointed नहीं होंगे मैं वो कहूँगा. अकड़ मेरे पे उतनी ही है लेकिन intelligence कम है. But हाँ मतलब अच्छा लगता है यार. I mean बहुत डीएम साहब यहाँ इंटरव्यू देने आए. इंटरव्यू तो यार आखिरी सवाल फोर मोर शॉट्स हैं. तो वी हैव सीन संदीप भैया एंड प्रोफेसर 3 के लिए हम कितना वेट करना पड़ेगा और कोई ऐसा किरदार बीच में हम देख पाएंगे? क्या पता एक और गर्लफ्रेंड आ जाए इसकी एक और तीसरी हमें नहीं पता. नहीं वाह आई थिंक अभी एस्पिरेंट 3 आएगा सीधा जहाँ तक मुझे लगता है. बट आई थिंक द प्रोड्यूसर्स आर द बेटर पीपल टू आंसर दिस क्वेश्चन. हम लोग तो यार मैं पहले भी एक बार पिक्चर्स 2 की अनाउंसमेंट कर दी थी मैंने 2017 में और पिक्चर्स 2 आया 2022 में. सो वी वुडंट नो एक्चुअली. थैंक यू. सोलो खींचा है क्या? सोलो खींचो सवाल. Well, you know, you aspire to be something in life when it's a combination of the army, the navy, and the air force together. So that's what eventually it turned out to be. Thank you, sir. Thank you. Thank you, guys. Thanks. Much better.
कहना है कुछ? अच्छा हाँ, ओके, थैंक यू। बहुत अच्छा रिस्पांस रहा है, तो आई मीन आई एम सो हैप्पी। पीपल बिंज वॉच कर चुके हैं लोग, एंड दे आर डिमांडिंग फॉर सीजन 3, सो बहुत आई थिंक मेकर्स के ऊपर बहुत प्रेशर है, बट या आई मीन लविंग द रिस्पांस, सो फार सो गुड। एंड ऐसे ही एंटरटेन करना काम है यार, सो वही है कि एंटरटेन करते रहे, अच्छा कॉन्टेंट प्रोवाइड करते रहे लोगों को, लोगों को पसंद आ रहा है, तो आई एम सो हैप्पी। दे वेरी हैप्पी यार, आई मीन अगेन इतने सालों बाद एक वापस डांस शो बना है, कैंपस लाइफ के ऊपर बना है, ईजी शो है, ईजी वॉच शो है इन टर्म्स ऑफ विद नो डार्क कॉन्टेंट और एनी थिंग, सो यू नो पीपल आर लविंग इट, एंड लविंग। पता नहीं मुझे, देखते हैं कुछ को। हाँ बिल्कुल, हाँ एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, मतलब हम तो कब से कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा कुछ बने, बट द आई पी इज़ नॉट विद अस, सो हम लोग वो नहीं डिसाइड कर सकते हैं, तो आई थिंक स्टार या हॉट स्टार को बोलना पड़ेगा ये सब, दैट दे रिवाइव दैट शो, बाकी तो आई एम मोर देन हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ दैट। हाँ हाँ बिल्कुल आएगा यार, 3 तो डेफिनेटली आएगा, नहीं कर रहा हूँ। ओके, थैंक यू, थैंक यू। मुझे बेस्ट नेगेटिव एड गली चॉइस अवार्ड मिला है फॉर आखिरी सच, काफ़ी रीसेंट शो है, तो मतलब आई डिड नॉट एक्सपेक्ट टू गेट समथिंग फॉर माय शो सो सून, बट आई थिंक आई वाज ट्रैवलिंग, मैं देश से बाहर था, स्टोलन को लेकर मैं फेस्टिवल में घूम रहा था, और तब मुझे पता नहीं था, तब आखिरी सच तब रिलीज़ हुआ था, मुझे पता नहीं था भारत में क्या हो रहा है, सोशल मीडिया के थ्रू थोड़ा बहुत पता चल रहा था, लेकिन जब मैं इंडिया की नेक्स्ट फ्लाइट पकड़ के वापस आ रहा था, दैट्स व्हेन आई सॉ दैट पीपल वर कमिंग टू मी एंड दे वर लाइक आपका शो देखा बड़ा मज़ा आया, एंड आई वाज लाइक ओके या पाताल लोक मिर्ज़ापुर, एंड देन सडनली दे सेड नहीं आखिरी सच, एंड दैट्स व्हेन आई रियलाइज दैट दिस शो इज रियली पिकिंग अप, बिकॉज व्हेन पीपल वॉच इट एंड इट्स एन इमीडिएट इफेक्ट, यू सी इट ऑन द स्ट्रीट्स, इट हैपेंड विद मिर्ज़ापुर, इट हैपेंड विद पाताल लोक, इट हैपेंड विद आखिरी सच, सो आई एम वेरी वेरी हैप्पी दैट आई गॉट इट फॉर दिस। The problem is that जो मैं characters आज से पहले जितने मैंने किए वो सारे fiction थे, मतलब fictional थे, but this was picked inspired by a real incident. So when you start thinking that okay your character can actually has actually lived, मतलब उसने अपनी ज़िंदगी जी है, और ऐसा ही कुछ हुआ होगा उनके घर में, और इस तरह से उस किरदार ने किया होगा, तो और जब आप कर रहे होते तो आपको लगता है शिट एक इंसान था जिसकी ज़िंदगी में ये एक सच्चाई थी, तो ये काफ़ी समझा नहीं सकता, बट डरावना, बट इट्स ऑन अ वेरी डिफरेंट लेवल ऑफ फियर, इट्स वेरी ईरी टू अंडरस्टैंड दैट हमारे सोसाइटी में ही शायद कुछ ऐसे लोग रह रहे हैं जिनको मदद की ज़रूरत है, लेकिन वो मदद उनको मिल नहीं रही। सो ऑफकोर्स इफ यू सीन द शो वी अंडरस्टैंड दैट ही इज़ गोइंग थ्रू सम साइकोसिस इशू, ही इज़ गोइंग थ्रू सम साइकोलॉजिकल इशूज, लेकिन घर में परिवार में बात नहीं कर पा रहे, तो नो दैट इज़, वो मेरे लिए काफ़ी स्कैरी था कि यार ये बिलीव करना, यूजुअली क्या होता है कि आपको बिलीव करवाना होता है अपने आप को कि नहीं ऐसा हुआ होगा रियलिटी, तो कोई चीज़ हुई हुई है तो फिर वो आप जब कर रहे हो तो वो मान लेना काफ़ी काफ़ी डरावना। मुझे एक्चुअली बुरे सपने आते थे, मैंने डायरेक्टर को जाके बोली थी बात रॉबी सर को कि क्या मेरे को बुरे सपने आ रहे हैं। थैंक यू, या ऑफकोर्स अपूर्वा, अपूर्वा इज कमिंग ऑन 15 नवंबर, हॉट स्टार अगेन, सो लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट, आई एम आउट एंड आउट नेगेटिव इन दैट, उसमें कोई सिंपथी नहीं चाहिए मुझे। थैंक यू, थैंक यू सो मच।
था यार, घर जाऊंगा और मम्मी को दिखाऊंगा कि एक और अवार्ड लेके आया हूँ। कॉमेडी के लिए मिला है। हाँ जी, हाँ जी, आई थिंक कॉमेडी करना इसलिए भी टफ होता है क्योंकि सबसे पहले तो आपको अच्छी स्क्रिप्ट चाहिए होती है और अच्छी स्क्रिप्ट लिखने वाले कॉमेडी के मिलते नहीं हैं, क्योंकि जो उन लोगों को फ़नी लगता है वो हमको फ़नी नहीं लगता है, तो सबको फ़नी लगना बहुत ज़रूरी है एक जोक। सो वो बनाना, वो लिखना और वो टीम का साथ में आना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए कितने कम कॉमेडी बनती है, हम देखते हैं कितना ड्रामा क्राइम बनता है, कॉमेडी बहुत कम बनता है क्योंकि लिखना और उसको परफॉर्म करना मुश्किल है। प्रोजेक्ट्स बहुत सारे रिलीज़ होंगे एक एक करके, अभी चार फिल्में जो शूट कर चुका हूँ मैं और वो अलग अलग स्टेजेस ऑफ प्रोडक्शन में है, पोस्ट प्रोडक्शन में, और बहुत जल्दी होपफुली लाइन लगनी शुरू होगी। थैंक यू। सवाल जवाब है। No, I'm looking forward for the discussions which has taken place and yes, looking forward for the evening. बहुत सारे अच्छे अच्छे awards दिए जाएंगे आज, plus it's a great thing and eventually आप देखोगे तो now people have opportunities to receive and achieve an award also by such awards functions and yeah, looking forward. Yes, and if you want to explore something in OTT platform, like any particular character, like villain character or yeah, any character, frankly speaking, I am looking forward and I'm trying and I'm working on a character also. I want to do something which I have not done on television, and I don't mind doing that also because I think meri television audience ek separate hai aur wo agar unko main OTT pe leke aana chahu to main chahunga ki wo Gaurav ko aise mein dekhe jo shayad TV pe abhi tak nahi kiya. Let's see, I don't mind playing a negative also, so let's see if it goes well. How much you are following Big Boss? Big Boss, I am actually following very audio of it because mere ghar mein chalte reh raha hai. So whenever I'm in the house, I see it audio wise, there's a lot of screaming happening. So updates aa rahe hain ghar se aur friends se by all the social media, but now watching it that regularly. Any of your friend is there? Yeah, Vicky is there, Ankita is there, and I think they are only the good friends. Yeah, I know them. They are the fellow actors, but recently looking forward for Vicky. Yes, and it's a good sign for Vicky also, so that people are knowing him very well. Yeah, people know him already, but he's coming across as a person what he is already. Yes. So, अच्छा खेल रहा है और बहुत सारी उम्मीदें आ रही हैं. Thank you so much. ताली सुष्मिता सेन, या द सुष्मिता सेन, या सो या ताली, आई मीन वी हैव बीन गेटिंग ग्रेट रिस्पॉन्स ऑन ताली, ताली बीइंग अ शो विच इज बीन वेरी क्लोज टू आवर हार्ट्स. सो व्हेन वी फर्स्ट स्टार्टेड गेटिंग इन्वॉल्व इन द राइटिंग स्टेज अलॉन्ग विद द राइटर क्षितिज पटवर्धन, वी टू क्लोज अराउंड टू एंड हाफ आवर, ढाई साल हमने प्यार से लिए, हमने लिखा, फिर सुष्मिता सेन केम ऑन बोर्ड, उन्होंने वो रोल अपने तरीके से बनाना, इन्वॉल्व होने की कोशिश की, शी गॉट इन्वॉल्व, वेट पुट ऑन किया, बहुत ज़्यादा प्रोसेस में, एक कम से कम 6 महीने का प्रोसेस हुआ क्योंकि बहुत हार्ड हिटिंग सब्जेक्ट है, एक कम्युनिटी की सब स्टोरी है, अगर आप थोड़ा भी गलत कम्युनिकेट करना चाहोगे तो फिर इट रीचेज द रॉन्ग चैनल्स, तो आप 101% एज ताली जिस तरीके से हमने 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 ऑडियंस तक लेकर आए, उसके पीछे इतना ज़्यादा रिसर्च लग गया हमें, कम से कम 1.5-2 साल का रिसर्च था कि वो कहाँ रहते हैं, वो कहाँ उनकी कौन से भगवान को पूछते हैं, ऐसे लेके कौन से सुप्रीम कोर्ट में जब केस लड़ी गई थी
उनके राइट्स के लिए, तब क्या क्या क्लॉजेस के अगेंस्ट केस लड़ी गई थी। सो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा रिसर्च था, बहुत मज़ा आया, बहुत यस। स्मॉल एक स्मॉल गणेश की स्टोरी है जो जिसके अंदर वो एक औरत है, उसे पता है कि उसे माँ बनना है, और वो जब गौरी सावन, श्री गौरी सावन जब वो बनते हैं, तब उनकी एक जर्नी है जहाँ पर उन्होंने बहुत ही और फिर उसके बाद उन्होंने जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए फ़ाइट किया है, उनके राइट्स के लिए फ़ाइट किया सुप्रीम कोर्ट में जाके। ये जर्नी ऑब्वियसली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जर्नी है, बहुत रिसर्च ओरिएंटेड जर्नी है, क्योंकि हम भी बहुत स्केर्ड थे। इट्स अ वेरी टफ सब्जेक्ट टू पिक अप। जस्ट ताली के पहले हमारी रफू चक्कर करके एक सीरीज आई थी मनीष पॉल के साथ, विच वॉज डिफरेंट, विच वॉज कमर्शियल, मासी कॉनमैन की शो थी, एंड इट वॉज कम्प्लीटली ऑन द एज। मनीष ने भी बहुत ही उम्दा एक्टिंग की थी, क्योंकि मनीष को लोगों ने तभी देखा नहीं था कि एक मनीष वॉज नोन फॉर इज कॉमिक टाइमिंग, ही वॉज नोन फॉर इज एंकरिंग, वो उस तरीके का रोल प्ले कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली बहुत मिक्स बैग और अलग अलग किरदार रहते हैं हमारे लिए भी। मनीष पॉल का, मेरा एक्चुअली पर्सनल फेवरेट प्रिंस है, क्योंकि वो अलग, वो हमारे ऑडियंसेस को रिप्रेजेंट करता है, वो एक कॉमन मैन है, वो उसकी एक अपनी एक जर्नी है, वो क्यों कॉन मैन बनता है उसके पीछे का भी रीजनिंग है जो आपने देखा होगा शो में। तो प्रिंस इज़ माई ऑल टाइम फेवरेट, क्योंकि आई बिलीव इन हिम, और उसने जो किया वो शायद से गलत किया होगा, बट वो अपनी सर्कमस्टांसिस की वजह से गलत करता है, और देन ही टेक्स इट। तो मुझे, मेरे लिए रॉबिन हुड है वो। ऑब्वियसली बहुत जल्द हम अनाउंस करेंगे, बट हम फिलहाल में एक शूट कर रहे हैं सीरीज, मैं ज़्यादा बोल नहीं सकता हूँ क्योंकि बहुत ही टाइट लिप्ट है, बहुत एक बायोपिक है वापस, जो हमने डिसाइड नहीं करते कि हमने, जैसे श्री गौरी सावन की बायोपिक की थी, बट एक बुक राइट है जो हमने ली है, बायोपिक है। तो बहुत जल्द अगले साल हम ऑन फ्लो जाएंगे। थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट।